दोस्तों आज हम बात करेंगे खर्राटे के घरेलू उपाय। जी हाँ, खर्राटे से आमतौर पर प्रायः सभी लोग परेशान हैं। आप तो सो जाते हो पर अपने पारिवारिक सदस्य को परेशानी में डाल देते हो, रात भर बेचारे सो नहीं पाते हैं। इसका बहुत ही सिंपल और आसान घरेलू उपाय है एक देसी गाय का घी। देसी गाय का घी आपको सोते वक्त दोनों नाक में 2-2 बूंद डाल लेना है और फिर आपको सो जाना है। इसके बाद दूसरा है हल्दी। जी हाँ, हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाया जाता है। इसको भी वैसे ही करना है, सोते वक्त आपको मुंह खोल लेना है और चिटकी से आपको मुंह के अंदर गले में चारों तरफ डाल देना है और फिर आपको सो जाना है। ये दोनों घरेलू नुस्खे अगर आप करते हो तो हफ्ता दिन में आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप इससे बहुत ही लाभ ले सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा वीडियो देखने के लिए।